ପିଲାମାନେ ଆଜିର ଏଇ ଗଣିତ କ୍ଲାସକୁ ତୁମକୁ ସ୍ୱାଗତ ଜଣାଉଛି। ଆଜି ଆମେ ବୀଜଗଣିତର ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ ପାଠ କରିବା। ପିଲା ଏ ଯେଉଁ ଅଧ୍ୟାୟଟି ଅଛି ଏ ଅଧ୍ୟାୟଟି ହେଉଛି ତାର ନାମ ହେଉଛି କ'ଣ ନା ଯେ କ'ଣ ପିଲା ତେଣୁ ଏଇଟା ଅଧ୍ୟାୟ ରହୁଛି ଦୁଇ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ବିଶିଷ୍ଟ ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ। ପିଲା ଦୁଇ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି କ'ଣ ନା ଏଇ ଯେଉଁ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଯାହାର ଆମର ମୂଲ୍ୟ ଜଣାନଥାଏ ସେଇ ଯେଉଁ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଏକ୍ସ ଆଉ ୱାଇ ଏଇ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ଥିବ ଆଉ ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ନେଇ ଆମେ ଏହାକୁ ସମାଧାନ କରି ଏଇ ଯେଉଁ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ମାନ ଆମେ ପ୍ରକାଶ କରିବା। ତେଣୁ ଯେହେତୁ ଏଇ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ଘାତ ଗୁଡିକ ଏକ ଥାଏ ତାକୁ ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ କୁହାଯାଏ। ତେଣୁ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ସମୀକରଣର ସମାଧାନକୁ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା। ପିଲା ଏଇ ଯେଉଁ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ସମୀକରଣରେ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣ ଦେଇଥିବ ତାକୁ ଆମେ ସମାଧାନ କରିକି କିଭଳି ମୂଲ୍ୟ ଭାଗ କରିବା ତାର ପାଞ୍ଚଟି ପ୍ରଣାଳୀରେ ରଖାଯାଇଛି। ଗୋଟିଏ ହେଉଛି ଗ୍ରାଫ ମାଧ୍ୟମରେ ସମାଧାନ କରାହଉଛି ପ୍ରଥମ ପ୍ରଣାଳୀ, ଦ୍ୱିତୀୟରେ ଆସୁଛି ପ୍ରତିକୋପଣ ପ୍ରଣାଳୀ, ଅପସାରଣ ପ୍ରଣାଳୀ, ବର୍ଜଗୁଣନ ପ୍ରଣାଳୀ ଏବଂ କାର୍ମଙ୍କ ନିୟମ। ତେଣୁ ଏଇ ଯେଉଁ ପାଞ୍ଚଟି ପ୍ରଣାଳୀଟା ରେ ସମାଧାନ କଲେ ଯେକୌଣସି ସମୀକରଣକୁ ଆମେ ଏଇ ପାଞ୍ଚଟି ପ୍ରଣାଳୀରେ ସମାଧାନ କଲେ ସମାନ ଉତ୍ତର ବାହାରିବ, ଏକ୍ସର ମାନ କିମ୍ବା ୱାଇର ମାନ ସମାନ ବାହାରିବ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଗୋଟେ ସମୀକରଣ ନେଇ ତାହା ପରୀକ୍ଷା କରିବା, ଦେଖିବା ଯେ ସବୁ ପ୍ରଣାଳୀରେ ତା ସମାନ ଉତ୍ତର ବାହାରୁଛି ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ପିଲା ମନେ ରଖିଥାଉ ପରୀକ୍ଷାରେ ଯେଉଁ ପ୍ରଣାଳୀରେ କହିଥିବ ତମେ ସେଇ ପ୍ରଣାଳୀରେ ସମାଧାନ କରିବ। ଉଦାହରଣ ପ୍ରଶ୍ନରେ କହିଥିବ ଯେ ଯେଉଁ ସମୀକରଣ ଦୁଇଟି ଦେଇଥିବ ତାକୁ କହିଥିବ ଅପସାରଣରେ ସମାଧାନ କର କିମ୍ବା ବର୍ଜଗୁଣରେ ସମାଧାନ କର କିମ୍ବା ପ୍ରତିକଳ୍ପ ପ୍ରଣାଳୀରେ ସମାଧାନ କର। ଯଦି କୌଣସି ପ୍ରଣାଳୀରେ ନ କହିକି ଖାଲି କହିଛି ସମାଧାନ କର ତମର ଅପସନରେ ତମେ ଯେଉଁ ପ୍ରଣାଳୀ ତମକୁ କମ୍ଫର୍ଟେବୁଲ ଲାଗୁଥିବ ସେଇ ପ୍ରଣାଳୀ ତମେ ସମାଧାନ କରିବା। ଏଥରକି ଆମେ ପାଠ୍ୟପୁସ୍ତକକୁ ଯିବା, ଦେଖିବା କିଭଳି ତାର ଷ୍ଟେପ ଗୁଡିକ ରେ ଆମେ ତାକୁ ସମାଧାନ କରିବା, ଅପସାରଣ କେମିତି, ପ୍ରତିକଳ୍ପ କେମିତି, ବର୍ଜାବରଣ କେମିତି ର ପର୍ଯ୍ୟାୟକ୍ରମେ କେମିତି କେଉଁ କେଉଁ ଷ୍ଟେପ ଦେଇ ଗଲେ ଆମେ ତାକୁ ସମାଧାନ କରିବା ଜାଣିବା। ମୁଁ ଗୋଟେ ଇକ୍ୱେସନ ଦେଖୁଛି, ସେ ଇକ୍ୱେସନରୁ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ପ୍ରତିକଳ୍ପ ପ୍ରଣାଳୀଟା ଶିଖିବା। ହେଲେ ଦେଖ ଏକ ନମ୍ବର ଯୋଉ ଅନୁଶୀଳନର ଏକ ନମ୍ବର ପ୍ରଥମ ଇକ୍ୱେସନଟି ଦେଖୁଛି, ଦେଖ ଏଇଟା ହେଲା ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣ ହେଲା ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ଏଇଟ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ଦ୍ୱିତୀୟ ସମୀକରଣ ଟି ଆଇଛି ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ୱାଇ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଜିରୋ। ଏଇଟା ହେଉଛି ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣ ଓ ଦ୍ୱିତୀୟ ସମୀକରଣ। ଏଇ ଦୁଇଟି ସମୀକରଣକୁ ଆମେ କିଭଳି ସମାଧାନ କରି ତାର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ନିରୂପଣ କରିବା। ମନେ ରଖ ପ୍ରଥମେ ଆମେ ଯୋଉ ସମୀକରଣଟା ଦେଖିଛେ ତାର ସ୍ୱରୂପ କ'ଣ, ଗୋଟେ ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ସ୍ୱରୂପ ଦୁଇଟି ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ଏକ ଘାତୀ ସ୍ୱରୂପ ସମୀକରଣ ସ୍ୱରୂପଟା ଦେଖିବି ବା ଏଇଭଳି ଅନୁସାରେ ଏଇଟା ରହିଥାଏ ଆକୁ ସମୀକରଣ କୁହାଯାଏ। ଏକ୍ସ ର ପୂର୍ବରୁ ଯୋଉଟା ଥାଏ ତାକୁ ଏକ୍ସ ର ସହଗ କୁହାଯାଏ, ୱାଇ ଯୋଉ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶି ତା ପୂର୍ବରୁ ଯୋଉଟା ସେଟା ୱାଇ ର ସହଗ କୁହାଯାଏ ଏବଂ ଏ ସିଟାକୁ ଧ୍ରୁବକ ପଦ କୁହାଯାଏ। ଏଇଟା ତାର ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ଦୁଇ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ସ୍ୱରୂପଟା ଅଟେ। ଆଚ୍ଛା ଇଏ ସେଇ କଥା, ଆଚ୍ଛା ମନେ ରଖିଥା ଯଦି ଏଭଳି ଥାଏ ଏଇଟା ସ୍ୱରୂପ ତାର ନୁହଁ ସେପଟେ ଥାଏ ତାହେଲେ ତାକୁ ଏପଟୁ ଆଣି ସମୀକରଣ କରାଯାଏ। ଉଦାହରଣ କ'ଣ ନା ଦେଖ ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦଉଛି, ଧର ଯଦି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଆଠ ଥାଏ ତାହେଲେ ଏଇଟା ଯୋଉ ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣ ଯୋଉ ଆମର ଦୁଇ ଅଜ୍ଞାତ ରାଶିର ଏକ ଘାତୀ ସମୀକରଣ ସ୍ୱରୂପ ନୁହଁ, ତାର ସ୍ୱରୂପ ଯୋଉଟା କେମିତି ନା ଏଇଟା ହଉଛି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟକ କମ୍ପ୍ଲିଟ୍ ହେଲା ଯେତେବେଳେ ଆଠ ଏପଟୁ ଆଣି ଜିରୋ କରେ, ଏଇଟା କହନ୍ତି ସମୀକରଣ ପ୍ରଥମ ଏକ ସମୀକରଣ ବା ତାକୁ କୁହାଯାଏ ଇକ୍ୱେସନ ଇକ୍ୱେସନ ସମୀକରଣ ସଂକ୍ଷିପ୍ତ ଦେଖାଯାଏ ବା ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣ। ହେଲା ଏଇ ଯୋଉ ସମୀକରଣରେ ଏଥିରେ ଆମେ ଜାଣିଲା ଏଇଟା ହଉଛି
इक्वेशन फर्स्ट एटा रा इक्वेशन सेकंड दि ज्ञान कतर 14 रे अछि ए जुन आमे केमिति समाधान करबा आमे देखबा देख पले प्रथम आमे को करबा ना समाधान प्रथम समीकरण y रो मानटी को काढबा पले केवल जे y का मान काढिले समाधान पले x रो मान भी काढिबे आमे प्रथम समीकरण गोटे y रो मान काढिला से y रो मान काढि x समीकरण पर द्वितीय समीकरण रे प्रयोग करबा किबा x रो मान काढिबा x रो मान काढिबे तो थरे द्वितीय समीकरण प्रयोग करबा त केमि करबा त ए जो प्रथम समीकरण लिखाई त मु धारा करके करूची देखो प्रथम आमे लिखिबा आरंभ ला आंसर के केमि कोन धारा होची इक्वेशन 1 रो y रो मान आमे पाइबा आमे पा इबा को पाइबा ना आमे इक्वेशन फर्स्ट लिखिबा तब y के काढिबा x plus y minus 8 is equal to 0 imply that x plus y is equal to 8 imply that y is equal to 8 minus 8 এটা থার্ড এটা সমীকরণ নয় এটা কাইলে কাই থার্ড পরিপ্রকাশ ইকুয়েশন আই কো আমি দেখো কনভার্ট করে দিলে বা তার যে ইকুয়েশন আই কো আমি y এর মানটি পাইলে y এর মান আমি কত পাইলে 8 minus 8 x এই র আর এর মানটি আমি কম করিলা बता ना मैं द्वितीय समीकरण प्रयोग करिया ने कि बा y रो मान को y का मान को हला इक्वेशन सेकंड आई रे प्रयोग करा चलो सेकंड इक्वेशन जे हम लिखिबा सेकंड इक्वेशन जे हमर अछि 2x माइनस 3y माइनस 1 इज इक्वल टू 0 आ जरा में जो y का मान भी पाई छे बसला 3 इनटू y का मान पाई छे 8 माइनस x जे कि 1 इंप्लाई दैट 2x माइनस 24 प्लस 3x इज इक्वल टू 1 ये हैला 5x जे कि 1 प्लस 24 x इज इक्वल टू 25 पाई 5 तले डी x रो मान के हमें पाई गेले हला x रो मान पाई गेले x रो मूल्य को ता हमने पा करला ना x रो मान को परिप्रकाश था नै जोटा हमें जो प्रथम इक्वेशन को कन्वर्ट करी कि हमें भाग करथिले परिप्रकाश तेनो सेतेरे प्रयोग करा कण ना y = 8 - x देले 8 - 5 देले तेनो अत्ते x इक्वल टू हमें पाइले 5 ओ y पाइले हमें 3 आंसर ले एही जो लिखिया को भूलिबो ने एही जना इतना लिखले अत्ते आंसर तमरा हाफ मार्क परीक्षा रे कटि दिबो तेनो एही भली ए प्रणाली के हमर प्रतिकल्पन प्रणाली पा जे प्रथम समीकरण रो x रो मान काढि पा हम मु बठी y रो मान काढि छी साधारणत अधिकांश y रो मान काढा जाय तमरा एटा ग्राफ जदि जानी था तो चल ग्राफ रे हम ओटे टेबल करू ए टेबल रे हां जो हमें समाधान पर एटा होसी ए प्रथमे x समान होसीले y समान भाजे केमि y टा पठा जाय काहे त बहुळ भाबे y की पड़ी के अपसारण प्रणाली जो प्रतिकल्पन रे x समान कराय तमे जदि x काढी के समाधान करियो बे हो तेनो एटा हमर वाला को प्रणाली था हमर प्रतिकल्पन प्रणाली तापर आमे जेमे हमर अपसारण प्रणाली देखो प्लस सही इक्वेशन दे हमर एही x रो भाजी मान 5 आ y हला 3 देखिया सब प्रणाली जे सति के आसी ना नाही हमें समाधान करके देखिबा देखो प्लस हमर अपसारण प्रणाली रे कोन कोन छी ना सही जो समीकरण जे हम लिखि दिले ताको हम अपसारण प्रणाली रे समाधान करै x plus y minus 8 is equal to 0 एटा होची इक्वेशन फर्स्ट तापरे आसीला 2x minus 3y minus 1 is equal to 0 एटा होची सेकंड समीकरण अपसारण प्रणाली केमिति करा जाय ए प्रणाली जानिलो से प्रणाली रे मुखंडे करके देखै देली बाकी उडी तमे सेकंड आई थर्ड आई जो अछि खाता रे करिवो जदि किछ असुविधा हुए हमें तब नेक्स्ट क्लास रे समाधान करबो पहले देखो अपसारण पर
करले कोन करा जाय ना x रो स्वभाव ए जो x रो अछि r स्वभाव अछि y r स्वभाव अछि 2 प्रथम इक्वेशन ए इक्वेशन आइ दुटा को स्वभाव को समान कर दिया जाय त समान करला पई कोन करा जाय ना r स्वभाव को कागज पुडी दिया जाय इक्वेशन आइ रे इक्वेशन सेकंड रो स्वभाव को गुणा दिया जाय आ इक्वेशन सेकंड रे इक्वेशन फर्स्ट रो स्वभाव को गुणा दिया जाय तब इक्वेशन 1 गुणा 2 गुणा देला गेला 2x सब उठले ए तीनटा आंतरे 2 टा गुणा हो एथरे एटा एटा 2y माइनस 16 सही बडी इक्वेशन सेकंड इनटू 1 x रो स्वभाव कते किछ नै माने 1 इनटू 2x माइनस 3y माइनस 1 इक्वल टू 0 तात्र कोन करबा ना सब को फेड़ीबा वियोग करबा त घर एटी सिंबल टा देली तान इक्वेशन आइ आ सेकंड एटा फेड़ा जा चिन्ह सब बदली दिबो जोके प्लस दिबो माइनस हे जो माइनस दिबो प्लस हे त बर्तन एटा कटि गला एटा प्लस एक्स माइनस ये दिना एटा धनात्मक त मिसि गला 5y ये रह गया कते माइनस प्लस तनो माइनस 15 इज इक्वल टू 0 इंप्लाई दैट 5y इज इक्वल टू 15 इप्लाई दैट y केता हो ना 15 5 पर्टिकुलर राशि में 3 है ना तनो y रो मान हमें पाई जब देखियो अप्लाई वाला मान भाई गला तनो ए जो y रो मानटी भागला ताको हमें इक्वेशन i रे पुट करले किबा सेकंड i रे पुट करले हमर कोन हो x रो मान भागो देखिबा हमें त प्रयोग कर देखे देखो तनो x प्लस y का प्रथम समीकरण इज इक्वल टू 0 आधार पर y का मान जो 3 भागला तब हम प्रयोग करेगा तनो 5 प्लस 3 5 x x प्लस y का मान 3 भागला माइनस 8 इज इक्वल टू 0 इंप्लाई दैट x माइनस 5 इज इक्वल टू 0 इंप्लाई दैट x इज इक्वल टू 5 एटा देखिबो y रो मान इक्वेशन 1 रे प्रयोग तेरो प्लेजर ही होते हैं एक्स इज इक्वल टू 5 और वाई इज इक्वल टू 3 आंसर तेरो यही वाली हमें जो प्रयोग करिबा अपसारण हो प्रतिकर्म हो हमरा समान मान आसे तब तक जीवा वर्जन गुणन प्रयोग देखो पहले सेम समीकरण निमु समाधान करछि प्रथमे वर्जन गुणन सूत्र होके अछि से सूत्र प्रयोग करके समाधान करे देखो पहले सहज रे वर्जन गुणन सूत्रटा मन रखिया को और केन करि हो 1 बाय देखो एठी प्रथमे बीसी रो आरंभ करियो बीसी माइनस बीसी सीए माइनस सीए एबी माइनस एबी है तापर एक्स बाय वाई बाय जे 1 बाय सूत्रटा को मन रखिया पे सहज उपाय एठी बीसी रो आरंभ होला बीसी सीए एबी BC माइनस BC, CA माइनस CA, AB माइनस AB. तापर कौन करें ना A के दुई, दुई A के, A के दुई, दुई A, A के दुई, दुई A. ये ना सूत्र टी कंप्लीट है ला बर्जन गुणन ना सूत्र. कितने सवाल जो इगला सूत्र टी माना रखे हैं. पहले ये बर्जन गुणन ना सूत्र प्रयोग करेंगे तो तमे समाधान करी हो. दी क्या उपाय हो ची? तमे सीधा सवाल को बर्जन गुणन ना सूत्र इगला देखी हो. आज रे समीकरण का मूल्य बसे हो तो समीकरण मूल्य कितने पाए तो हमें जो समीकरण टी ले थी ले x plus y minus 8 is equal to 0 आउ x 2x 2x minus 3y minus 1 is equal to 0 इटा हो ची equation 1 इटा हो ची equation second है इटा ने कौन हो ची ना हमारा a 1 प्रथम एटा हो प्रथम समीकरण ते x रो स्वभावटा को ए धरा जे ते a1 हबो 1 a2 सेति बेले केते हबो ना द्वितीय समीकरण a2 x पूर्व पूर्व जोटा थिबो सब 2 चाहे b1 जे कि 1 b2 जे कि -3 c1 जे कि -8 c2 जे कि -1 है ना ले देखो मूल्य गुणिक
निर्णय करा है ए वन मूल्य ए टू रो मूल्य बी वन मूल्य बी टू रो मूल्य सी वन मूल्य सी टू आकु हमें एही प्रयोग करिबा एही प्रयोग करले हमरा समाधान हेजो देखा बिले म एही शॉर्ट देखि दउ छी ताको नै के हमें प्रयोग करले ए के माइनस 3 ता पर ला माइनस 8 माइनस 1 देखो बतन एटा लिखे दउ छी ताको म एही प्रयोग करै देखि दउ छी x / देखो b1 b1 ला के के C2, C2 डा सिला माइनस है, माइनस B2, माइनस तीन, C1, C1 नला माइनस है, Y by C1, माइनस है, A2, दूई, C2, माइनस वन, A1, वन, वन, वन by, पिला ये जो सूत्र नहीं लिखी ली, माना रखी था, ये जो कोटे तो अच्छी तब सत्ता हो जी a1 b2 minus a2 b1 is not equal to zero इटा ता सत्ता सूत्र सूत्र टा सिद्ध होगा भाई इटा ता सत्ता चलते a1 ऐसीला a के b2 ऐसीला minus तीन a2 ऐसीला दो ही b1 ऐसीला a तो हमें समान लगा था x by minus one minus चौ bc इटा minus है क्या इटा minus y by minus 4 minus plus 1 1 by minus 3 minus 2 implies that x by minus 25 y by minus 15 1 by minus 5 then what can it and it and to the number then x is equal to minus 25 by minus 5 एटा इक्वल टू एटा एक्स मान को लगाना है पटेला ना तीनी वाई इक्वल टू एटा एटी पॉइंट उठाएगा माइनस पंद्रह बाई माइनस फाइव ये क्या सिला थ्री है ना देखा पहले ए वन टा सिला कोटी के भूल लगा हुआ था तो रटा एक्स टा हमारा कितने बार एक्स टा फाइव है जाता था हाँ पांच है ठीक है एटा 5 हले 5 हां 5 संख्या 25 5 वाई होला नी त एही वाली अपसारण और वर्गमूलन हो मेथड हम समाधान कर पेले पले एही जो वर्गमूलन सूत्र टी देखिला आकु देख आउ दे सॉल्व उपाय अछि ताकु मध्य तमे प्रयोग करि परि परिबो से सूत्र टी हला कोन ना एटा इज इक्वल टू एटा आकु तुलना कले x केते हबो डायरेक्ट अगर इ वर्गमूलन सूत्र अनु जे एटा वर्गमूलन सूत्र राखिबो तापर इंप्लाई दैट एच इज इक्वल टू एटा टू 1 को गुणी था बी 1 सी 2 माइनस बी 2 सी 1 बाय ए 1 बी 2 माइनस ए 2 बी एटा भी लिखु दो सत्तता ए जोटा तोटा ए 1 बी 2 माइनस ए 2 बी 1 इज नॉट इक्वल टू एठी का करियो मूल्य बसेई कि हम एक्स का डायरेक्ट समाधान करते सही बोले वाई वाई रातला वाला करियो सी 1 ए 2 माइनस ए टू ए वन बाई ए वन बी टू माइनस ए टू सेटा इस शर्त ने कर दिया तू मतलब समाधान कर ले एक्स का मूल्य बाकी हो आउ वाई का मूल्य बाकी तब ए जो क्लाइ तेरे को प्रणाली जाने लो अपसारण प्रतिपर्ण वर्जन ना ए प्रणाली दे तमे जो अच्छे अनुसरण टाइम रो मान बी टी ताको करिवो हम तो जानी चाहो 30% रिडक्शन रिडक्शन है जी रिडक्शन था अगर हमरा कटी जाई ग्राफ भी कटी है क्या वन सीट भी कटी है तो एटा तुम गुरुत्व दे आओ हमर टाइम और नियम भी कटी है तब एटा को आरंभ करिवो नेक्स्ट क्लास रे हमें आपर हम अधिक ज्ञान आरंभ करिवा बा चार नंबर जो अछि ओ प्रणाली पाले समाधान के सहज हम चेष्टा